बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। गेमर आज़ाद के लिए एक और गेमिंग पीसी लेके आया हूँ। कोर i5 12 जनरेशन के साथ ये दो पीसी की बिल्ड हमारे पास तैयार रेडी फॉर्म में पड़ी हुई है। ठीक है, ये इसकी जो स्पेक्स हैं उसके बारे में मैं आपको बताता हूँ। उसके बाद फिर इसकी प्राइस वगैरह मैं आपके साथ शेयर करूँगा, इसके अंदर क्या क्या लगा है, क्या स्पेक्स हैं। ठीक है, और ये आप गेमिंग पर्पज़ के लिए यूज़ कर सकते हैं, ग्राफिक डिज़ाइनिंग, वीडियो एडिटिंग वगैरह किसी भी पर्पज़ के लिए आप इसे यूज़ कर सकते हैं। पीसी है कोर i5 12 जनरेशन का, इसके अंदर प्रोसेसर लगा हुआ है i5 12 जनरेशन का प्रोसेसर। और प्रोसेसर की 1 साल, जितने भी इसके अंदर पार्ट्स लगे हैं सबकी 1 साल की वारंटी है। 1 साल की वारंटी के अंदर ही आपको मिलेगा। और ये अभी हमने फ्रेश बिल्ड तैयार की है। ठीक है, इसके अलावा इसके अंदर जो रैम लगी हुई है वो इसके अंदर 32 GB रैम लगी है, DDR5 5600 मेगाहर्ट्ज़ है, 5600 मेगाहर्ट्ज़ रैम है। और इसके अलावा जो इसके अंदर SSD लगी हुई है, SSD आपको मिल जाएगी 512 GB की NVMe SSD मिलेगी। और इसके अलावा जो इसका बोर्ड है MSI का लगा है B760ME, और ये भी बहुत अच्छा गेमिंग मदरबोर्ड है। इसके अंदर ये आप स्लॉट्स वगैरह देख सकते हैं कितनी स्लॉट्स हैं। इसके अलावा अगर आप इसके अंदर कोई भी, अभी इसके अंदर ग्राफिक कार्ड नहीं लगा हुआ, कोई भी आप ग्राफिक कार्ड इसके अंदर आप लगा सकते हैं। उसके अलावा ये आप देख सकते हैं इसके अंदर CPU फैन भी लगा हुआ है ऑलरेडी से। ठीक है, और इसके अलावा 3 RGB फैन इसके फ्रंट पे लगे हुए हैं, ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है। इसके अलावा अगर आपने कोई और मजीद ऐड करना है या कोई और लगाना है वो भी इसके अंदर आप लगा सकते हैं। टॉप पे भी इसके ऑप्शन है और बैक साइड पे भी आप एक फैन इस जगह पे भी लगा सकते हैं। बहुत अच्छी बिल्ड है ये। और इसको आप मतलब कि आप 1660 जो जितने भी 4 GB 6 GB 8 GB जितने भी आपके बजट है उस बजट के अंदर इसके अंदर ग्राफिक कार्ड लगाएं और ये आपका गेमिंग पीसी बिल्कुल रेडी है। इसके अंदर जो केस है वाइट कलर का सोनी का केस है, बहुत अच्छा केस है ये। इसके टॉप पे एक 3.0 है, 2.0 ऑक्स की ऑप्शन है। ये आप जैसे इसकी लाइट्स भी चेंज कर सकते हैं। ये इसका ऊपर टॉप पे बटन है, इसकी लाइट्स वगैरह भी आप चेंज कर सकते हैं अपनी मर्जी की, जिस तरह की आपने थीम के मुताबिक रखनी है वो लाइट भी इसकी रख सकते हैं। और बाकी ये बहुत अच्छा और रिजनेबल प्राइस में, अगर आप इसका ब्रांड न्यू बॉक्स पैक मतलब कि अगर आप लेते हैं मार्केट में इसकी प्राइस तकरीबन 150 से 160 के लगभग है। और ये बिल्कुल आपको रिजनेबल प्राइस 85,000 में मिल जाएगा। और ये मार्केट आप ये जो प्राइस मैंने आपको दी है ना इस्लामाबाद ना पिंडी ने कहीं से भी ये प्राइस नहीं मिलेगी। ये बहुत अच्छी और रिजनेबल प्राइस है। इन सब के बॉक्सेस वगैरह, पावर सप्लाई का बॉक्स, बोर्ड का, केसिंग वगैरह का जो भी बॉक्स वगैरह सबके बॉक्स वगैरह इसके साथ हैं। अगर आपने बॉक्स वगैरह भी साथ देना चाहे तो वो भी मिल जाएंगे। और ये प्राइस आपको मैं चैलेंज कर सकता हूँ कि आपको कहीं से भी नहीं मिलेगी। बाकी अगर किसी को चाहिए तो इनबॉक्स में रब्ता करें, नंबर भी मेंशन होगा, इनबॉक्स में रब्ता करें। ये आपको बहुत अच्छी प्राइस में मिल जाएगा। और मज़ीद जो डिस्काउंट हो सका तो वो भी हम आपके साथ कर देंगे। बाकी कैश ऑन डिलीवरी भी हो जाएगी। और इसके अलावा आपने वीडियो लाइक करनी है, शेयर करनी है, चैनल को सब्सक्राइब करना है। मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।